एक सुंदर जंगल में एक तोता और एक कबूतर रहते थे। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे और साथ साथ खेलते थे। एक दिन अचानक तेज आंधी आई। तोता डर गया और जमीन पर गिर पड़ा। The blue and gold macaw parrot got scared and fell to the ground. कबूतर ने अपने दोस्त को मुसीबत में देखा और तुरंत उसकी मदद की। वह तोते को एक सुरक्षित जगह ले गया। कुछ दिनों बाद कबूतर जाल में फंस गया। तब तोते ने जाल काटकर अपने दोस्त को बचाया और दोनों की दोस्ती